एक बार एक जंगल में हाथी, बंदर, खरगोश और कई जानवर रहते थे। एक दिन जंगल में पानी की बहुत कमी हो गई। सब परेशान थे। हाथी ने कहा, मैं दूर जाकर पानी ढूंढता हूं। बंदर ने कहा, मैं पेड़ों से देखता हूं कि कहीं तालाब दिखे। खरगोश बोला, मैं जल्दी से इधर उधर दौड़कर खोजता हूं। तीनों ने मिलकर खोज की और दूर एक छिपा हुआ तालाब ढूंढ निकाला। अब सारे जानवर वहां से पानी पीने लगे। सब बहुत खुश हुए। सीख, मिलकर काम करने से मुश्किल आसान हो जाती है।